बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला रहमत करम फजल शुक्र नालाई नबिला करने जी शुरू सद होगी वीडियो भी दसिया सा कि पिछले दिन च बहुत बिजी सियां गंदम दी गवाई वगैरह ते कटाई ते इस चीज़ च बहुत बिजी सियां ते हुन अल्हम्दुलिल्लाह सारी गंदम जेह्ड़ा ना अंदर आ गई ते फ्री आं ते अज्ज बाइक नी इक मोडिफिकेशन करानी ते दूआ उसदा पंचर आ ओह् चेक कराना ते जी जनाब पंप आ गया तो हवा भरने ते फिर जुलने दुकाना पर अज बाइक ने टंकी टापे भी चेंज कराने ते तुसें नाल चेक कराने। जनाब अपने चौक की दुकान बंद सी ते कलर आ गए हैं चेक करो जी सर्विस स्टेशन पर थे मुड़ बाइक जी वाश कराना ते और भी बाइक ने बहुत सारा काम कराया टाइम बहुत ले गया ते जिस वजह से तुसें ओह् दस्सी ना सके ते बाकी घर जुड़ी तुसें दस्सां बाइक कि क्या क्या चेंजिंग आंदी। दिक्खो जी जनाब मोटरसाइकिल धोन गया तो खुश्क वगैरह भी हो गया तो जी चेंजिंग आती है दिक्खो जी लुक टंकी टापे इसने चेंज कराए बाकी और शारे वगैरह तो इसने लुक थोड़ी चेंज कराई माशाल्लाह। इधर देखो कितना खूबसूरत लगना पे मोनोग्राम अगे चेंज कराया तो वो चुले जी पेट्रोल पाने चेक आली मोटरसाइकिल सर्विस वगैरह आएगी तो हूँ मैं आना पेट्रोल भी लगते हथ पाई चुली है जे कोई पता नहीं होना खत्म हुई कुछ है क्योंकि कलर आए हुए हैं तो पेट्रोल तो बस आना जी तो बाकी कि घर चली तो मोटरसाइकिल सारा रिव्यू चेक करा बनाने यूट्यूब पर व्लॉग बनाने ना तो जनाब आज की वीडियो इतने ख़त्म कर रहे हैं तो चैनल की सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो की लाजमी लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।